मैं आपका बम्बई से आ रहा था दिल्ली के लिए जा रहा था टूलना का क्रोस करने से आर टी खड़ा था आर टी साहब उधर आर टी के बंदे थे उधर मेरे लिए हाथ नहीं दिया मैं उधर से टूल से दो किलोमीटर आगे आ गया, गया था दो तीन किलोमीटर आर टी साहब आया था एकदम बैरीगेट फेंक देते थे मेरा गाड़ी के सामने उससे मेरा टैर फट गया था बैलेंस गाड़ी का बिगड़ गया मैंने संभाल के गाड़ी रोक दिया एक साइड रोक के मैं उतरा था आर टी ओ साहब आया आर टी ओ से बोला था इंटरी आर टी ओ साहब ने आठ पर ही डंडा बरसा दिए आर टी ओ के साथ बंदे थे उसने लात वात दिया था घोसा दिया था उसने डंडे उंडा बरसा दिया उधर एक सरपंच साहब आया था उसे देखने से आर साहब ने डंडा फेंक दिया सरपंच साहब बोला था आर टी ओ से आपका हानिक हुआ अधिकारक नहीं है जलाया हाथ उठाने के लिए आर टी सरपंच साहब बोला इतने इतने में आर उधर से भाग गया फिर सरपंच साहब ने फ़ोन करा था अस्पताल के लिए थाने के लिए एम्बुलेंस आई थी एम्बुलेंस में अपना इलाज करवाने के लिए अस्पताल में गया था अस्पताल हाँ में इलाज इलाज करवा था गाड़ी का चेयर बल रहा था टेयर बल्कि ढाबा पास पहुंच गया था ढाबा मैं पे मैंने खाना वाना खा के उधर से नाइट बहुत गैर मारा था गैर मारने से दाहोद पार कर रहा था दाऊद पार करते ही आर टी ओ साहब आया था करेटा में करेटा मेरा गाड़ी का आसा लगा दिया फिर आर टी ओ की दो बलोर और और थी एक शिकार को थी एक अपने बलोरा थी आर टी ओ साहब ने उसने सोरे सत्रह बंदे थे आर टी ओ साहब उसने बोले बयान दे के जाएगा तो जब तक जाएगा नहीं तो इधर से जाने नहीं देंगे बयान बदला था आर टी ओ को घने जबरदस्ती बयान बल दे गया था मेरे उधर आर टी के साथ पंद्रह बीस बंदे थे उसने बोला इधर बयान बल देगा तो जाएगा नहीं इधर से नहीं जाने देंगे आज क्यों आया मैं आपका कम्प्लेट लिखवाने के लिए आया था आर टी ओ के खिलाफ हाँ लिखवा रहे इसे भाई सरकार के हम तो यही नहीं हो रहे और दिन ऐसा आज मेरा गले हुए और दिन कोई उस्ताद गले कोई ड्राइवर गेले या हादसा नहीं होना चाहिए

સમય નવ નવ વાગ્યાનો સમય હતો તે ટાઈમે સામેની સાઈડ આરટીઓ સાહેબ ટ્રક ઊભી કરાવતા એવું અમને નજરે પડતા અમને ખ્યાલ આવી ગયો કે ડ્રાઈવર સાહેબ આરટીઓ સાહેબ પાઇપ લાઈન ઉતાર્યા હતા તો સો ટકા ડ્રાઈવર ગયો અમે યુ ટર્ન લેતા ઓછામાં ઓછી વીસ પચીસ લાકડીઓ મારી દીધી હતી અમને પહોંચતા પોચતા અને જ મોબાઈલ મેં જાતે મોબાઈલ મારા મોબાઈલના કેદ કર્યા હતા એમને જે ટાઈમે અમને પૂછ્યા ડબલવા અમારી સાથે બી દાદાગીરી ની ઊંચા હોવાથી વાત કરતા હતા કે તમે કોણ છો આમ છે તે કરી દો

એને રાત્રે એને ને દાખ ધમકી નિવેદન બદલાયા અને સમગ્ર ટીમ ને બધાને મીડિયા મિત્રો બી બદનામ કરવાની કોશિશ કરી છે આ લોકો અને અમને બી બદનામ કરવાની કોશિશ કરી છે રાવત વિજેશભાઈ બાબુભાઈ